ଦୃଢ଼ ଇଚ୍ଛା, ଦୃଢ଼ ମନୋବଳ ଏବଂ ବାପାଙ୍କ ପ୍ରତି ଭଲ ଏହାରି ଆବଶ୍ୟକର ଯାତ୍ରା। ଦେଶରେ ଚାଲିଥିଲା ଲକଡାଉନ ଏବଂ ମନର ଚିନ୍ତା, ଅସୁସ୍ଥ ତାଙ୍କୁ କେମିତି ନେଇକି ଆସିବେ, ତାଙ୍କ ଘରେ କେମିତି ନେଇକି ପହଞ୍ଚାଇବେ, ତାହା ହିଁ ଥିଲା ସେ ପରିବାରଙ୍କର କାହାଣୀ। ଆମେ ସିଧାସଳଖ ତାଙ୍କ ଘରେ ଆସିକି ବର୍ତ୍ତମାନ ପହଞ୍ଚିଛୁ, ଯିଏ ପାଖାପାଖି ଆମେ ପାରିବା ଗୁରୁଗ୍ରାମରୁ ଦରଭଙ୍ଗା ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ଗାଁ ରହିଛି, ଯେଉଁ ଗାଁର ନାଁ ରହିଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ରହିଛି, ସେ ଗାଁକୁ ମଧ୍ୟ ସେ ନେଇକି ଆସିଥିଲେ। ସେ ଲକଡାଉନ ଦେଶରେ ମଧ୍ୟ ଚାଲିଥିଲା ଏବଂ ପାଖାପାଖି କରିଥିଲେ, ସେ ସାଇକେଲରେ ନେଇକି ତାଙ୍କ ବାପାକୁ ନେଇକି ଆସିଥିଲେ। ତାପରେ ଛୁଟିଲା ଏବଂ ଖାଲି ଏତିକି ନୁହେଁ, ତାଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ମାହୋଲରୁ ସବୁ ଜାଗାରୁ ଏବଂ ଖାଲି ଏତିକି ନୁହେଁ, ଆମେରିକା ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଡୋନାଲ୍ଡ ଟ୍ରମ୍ପ ତାଙ୍କୁ ପ୍ରଶଂସା କରିଥିଲେ ଏବଂ ଭାରତୀୟମାନଙ୍କର ସହନଶୀଳତାକୁ ନେଇକି ସେ ମଧ୍ୟ ଅନେକ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଶଂସା କରିଥିଲେ। ତାପରେ ଯେଉଁ ନେଇକି ଆସିଥିଲେ 1200 କିଲୋମିଟର ଯାତ୍ରା କରିଥିଲେ, ତାଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ମାହୋଲରୁ ପ୍ରଶଂସା ହେବା ପରେ ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ମଧ୍ୟ କରାଗଲା, ତାଙ୍କୁ ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ତାଙ୍କ ନାଁରେ ମଧ୍ୟ ଘର ତିଆରି ହେଉଛି। ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖେଇବି, ଏ ଦେଖନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ଘର, ଯେଉଁ ଘର ଗେଟ୍ ଆଗରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଅତି କୁମାରୀ, ମାନେ 1200 କିଲୋମିଟର ଯାତ୍ରା କରିକି ସାଇକେଲରେ ବସେଇକି ନେଇକି ଆସିଥିଲେ। ତାଙ୍କ ନାଁରେ ମଧ୍ୟ ଘର ବର୍ତ୍ତମାନ ତିଆରି ହେଉଛି ଏବଂ ଖାଲି ଏତିକି ନୁହେଁ, ତାଙ୍କୁ ସାଇକେଲ ମଧ୍ୟ ଗିଫ୍ଟ କରାଗଲା ଏବଂ ତାଙ୍କ ନାଁ ଦିଆଗଲା ସାଇକେଲ ଗଲା। ଆମେ ସେଥିପାଇଁ ସେ କେମିତି ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ଥିତି ଅଛି, କେମିତି ପରିସ୍ଥିତିରେ ତାଙ୍କ ବାପା ନେଇକି ଆସିଲେ, ଆମେ ସିଧାସଳଖ ଆଲୋଚନା କରିବା। କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଦେଖେଇବି, ସାଇକେଲ ହେଉଛି ସେଇ ଗୋଲାପୀ ସାଇକେଲ ଏବଂ ସେଇ ଯେଉଁ ସାଇକେଲ ଚାଲିଥିଲା ଏବଂ ସେ ସାଇକେଲରେ ତାଙ୍କ ବାପାଙ୍କୁ ବସେଇକି ନେଇକି ଆସିଥିଲେ ଏହି ଦରଭଙ୍ଗା, ଏହି ସିରୋଲି ଆସିଥିଲେ। ପାଖାପାଖି 1200 କିଲୋମିଟର ଯାତ୍ରା କରିଥିଲେ। ତାପରେ ତାଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ମହଲର ପ୍ରଶଂସା ହେବା ପରେ ତାଙ୍କୁ ଗିଫ୍ଟ ମଧ୍ୟ କରାଗଲା, ମଧ୍ୟ ସାଇକେଲ, ବିଭିନ୍ନ ସାଇକେଲ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କୁ ଦେଲେ। ସାଇକେଲ ମଧ୍ୟ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ତାଙ୍କ ଅଛନ୍ତି ଉପସ୍ଥିତ ଘରେ। ଆମେ ତାଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଆଲୋଚନା କରିବା, ଜାଣିବା କାହିଁଲା ସେ କେମିତିଆ ସ୍ଥିତିରେ ତାଙ୍କ ଯେଉଁ ଫ୍ୟାମିଲି ଲୋକ ବା ତାଙ୍କ ବାପାଙ୍କୁ ବସେଇକି ସେ ନେଇକି ତାଙ୍କ ପରିବାର ପାଖରେ ଆଣିକି ପହଞ୍ଚାଇଥିଲେ। ଆମେ ସ୍ଥିତି କୁମାରୀ ପାଖକୁ ଯିବା ଏବଂ ତାଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ପାଇଁ ଯିବା, ସେ କିଭଳି ଭାବରେ ତାଙ୍କର କାହାଣୀ ଥିଲା। ଜ୍ୟୋତିଜୀ, ଆପଣ ସ୍ୱାଗତ କରିଥିଲେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ପେ। ଆର୍ ଦେଖୁ, ଏବେ ହେଉଛି ତାଙ୍କ ପରିବାର, ବାପା ବସିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ମା ବସିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ପରିବାର ସଦସ୍ୟ ମଧ୍ୟ ଏଠି ବସିଛନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କ କାହାଣୀ କେମିତି ସେ 1200 କିଲୋମିଟର ଯାତ୍ରା ମଧ୍ୟ କରିଥିଲେ ଏବଂ କେମିତି ସ୍ଥିତି ଥିଲା, ଆମେ ସେଟା ଆଲୋଚନା କରିବା। ଜି ଜବ ଦାତା, ଅର୍ ଆପଣ ଆପଣ ପିତାକୁ ସାଇକେଲ ପେ ବଢ଼କେ ହାଁ ଲାଗି ଥି, ସମୟ କେସା ଥା ଆପଣ ଦିଲ ମେ, ମତଲବ କେସେ ଆୟା କି ଆପ ଆପଣେ ପିତାକୁ ଲେକେ ଆପଣେ ଗାଁ ଆଏଙ୍ଗେ ସାଇକେଲ ପେ? ଦାତା ଖାନେ ପିନେ ସବ କୁଛ କା ରହନେ କା ଭି ଦିକ୍କତ ଥା, ତୋ ହମ ତୋ 3 ଜାନୁଆରୀ କୋ ଗଏ, ମମ୍ମି ଆମେ ଆବାଡ଼ି ଜିଜୁ ଗଏ ଥେ, ପାପା କା ଠୋକର ଲଗ ଗଏ ତୋ ପ୍ୟାର ଇତନା ଗତି ଫଟ ଗିଆ, ତୋ ଗଏ ଥେ ସେ, ତୋ ଗଏ ହମ ଲୋଗ ତୋ ଦେଖେ ବହୁତ ପାପା କୁ ଆନେ ବାଲା ନାଇଁ ଥା ନେ ପାପା, ତ ହମ ଲୋକ ସୋଚେ କ୍ୟା କରେ, ତ ମମ୍ମି ମେରି ଆଙ୍ଗନବାଡ଼ି ମେ ସାହି କା ଫାଟିଲି ଥି, ତ ମମ୍ମି ବୋଲେ ଠିକ ହେ ତୁମ ରହ ପାପା କୁ ଦେଖ, ଆମ ଚଲେ ଗେ ପାପା ରହିଏ, ମମ୍ମି ହମ ଚଲେ ଯାଇ, ୱାଁ ପେ ରୁକ ଗା, ତ ଏ ଲକଡାଉନ ଲାଗ ଗିଆ, ମମ୍ମି ଲକଡାଉନ ସେ ପହଲେ ଚଲେ ଆଏ, ତ ଲକଡାଉନ କୁଛ କା ଦିକ୍କତ ହୋ ଗିଆ, ଖାନେ ପିନେ ସବ କୁଛ କା, ରହନେ କା ରୁମ କିରାୟା ଭି ମାଙ୍ଗ ରହା, ତ ହମ ଲୋକ ସୋଚେ କ୍ୟା ରୁପିଆ ଥା, ତ ହମ 500 କା ସାଇକେଲ ଲିଏ, ଆଉ 500 ରୁପିଆ ଲେକେ ଆଏ, ଓ 1000 ରୁପିଆ ବୋଲ ରହା ଥା ସାଇକେଲ କୁ ଦିଏ। और गए थे इस बार अति हुआ तो गए थे, तो दिए 500 रुपया उसको। तो वहाँ से अब दरभंगा जब आए साइकिल पे, हिम्मत कैसे अब जुटा पाए लाने के लिए? वही देखे कि खाने की दिक्कत, देखे तो आ गए। तो कैसे आप किसके साथ या फिर आप अकेली ये यात्रा पे शामिल हुई थी? नहीं, हम लोग तो 20-25 आदमी थे, दूसरे दूसरे हम लोग बोले अंकल हम लोग भी जाएंगे, तो बोले ठीक है बेटा चलो, वो लोग और देर रहा था तब आ गए। जब आप रास्ते पे आई तो सुबह फिर कैसे हो रहा था, कहाँ कहाँ पे आप ठहर रही थी, कैसे मतलब? वही रात को हम लोग बाई चांस कभी कभी सो जाए पेट्रोल पंप के पास, इतना नहीं सोते थे, तो आप लोग कैसे गए थे, तो वही हम लोग खा रहे थे। दिल में डर नहीं आया आपका? डर तो हो रहा था, क्या होगा नहीं होगा, लड़की बेटा को चलो। फिर कैसे आप जब इतना करीब तकरीबन 1200 किलोमीटर का जब आप रास्ता आप तय की, वो भी साइकिल के लिए आप लेकर आ पाई, तो उस वक्त वक्त मतलब आपके अंदर में मतलब ये नहीं है कि मैं लड़की हूँ, मैं कैसे इतना दूर तक का सफ़र तय करूँ? हाँ, वही सोच रहे थे कि हम लड़की है, क्या कौन क्या कर लेगा नहीं कर लेगा, डर हो रहा था, बोल रहे थे कि छोटी सी उम्र है, आपको उम्र बहुत कम है, आप छोटी बच्ची हैं, फिर भी आपके दिल में इतना बड़ा साहस आया और आपके पिता को आप लॉकडाउन के वक्त में साइकिल पर बैठा के गुरुग्राम से आप दरभंगा ले गए, अपने गाँव ले गए, उस सफ़र लगा आपको कितना वक्त लग गया? वो 8 दिन लग गया हमको आने में। जब आप 8 दिन बाद वहाँ पे, बहुत अच्छा, हम यहाँ पे लौटे तो हम लोग आए, तो यहाँ हम घर पे आ रहे थे तो मम्मी बोले को, तो हम लोग स्कूल को पे चले गए, तो रात भर मतलब सब बोला कि यहाँ पे आए स्कूल में रहने का, इसको घर पे रहो, लौटे थे आप पापा वहाँ, तो सुबह में सब गया तो बोला लड़की है इसको स्कूल में नहीं सोना चाहिए, आगे तब सुबह में पेपर छपे। फिर ज्योति, जब आप फिर क्या हुआ, आप घर आपके पहले कैसी थी और मतलब कैसे तो जिंदगी गुजारा करते थे? मेरे पास तो एक ही रूम था, ये इसमें 7-8 आदमी रहते थे एक रूम में, और सब कुछ करके, नहीं कल था, नहीं बाथरूम था, नहीं रहने का हम लोग का दिक्कत भी था,
तो सब अभी सर सब दे पैसा, वो सब का घर बनाया है, पलस्तर वगैरह सब करा है। अब एक छोटी कुमारी अब बन गई साइकिल गर्ल, किस तरह से लगा आपको साइकिल गर्ल का आपको खिताब बोलने? आप हर जगह में आप चर्चा है, केवल बिहार देश पूरे विश्व में आपका नाम चर्चा में, साइकिल गर्ल ज्योति। बहुत अच्छा लग रहा है सर। भविष्य आप कैसे देखती हैं, आप क्या करना चाहती हैं, क्या उम्मीद रखती? बोले अभी पढ़ लिख लेंगे उसके बाद कुछ सोचते हैं। चलिए आप क्या, जैसे कि जिस तरह से आपकी तारीफ हर जगह हो रही है, हर माहौल में एक बन चुकी हैं आप, पूरे भारत की जितनी भी लड़की हैं, जितनी भी कम उम्र की लड़की हैं, कहाँ से उनके अंदर में इतना हिम्मत आएगा इस पकल पिता को लेकर? तो इस तरह से आप बाकी जो लड़की हैं जो डरती हैं अभी बाहर से बाहर, दिल दिल में डर होता है कि हम बाहर निकलेंगे, हम लड़की हैं कुछ नहीं कर पाएंगे, उन लोगों को आप क्या कहना चाहती हैं? वही कि अब डर हो रहा था तो नहीं के लिए, अगर जैसे मेरे जैसा बना तो पढ़ा करो, हम तो नाम रोशन के, तुम लोग पढ़ाई करके नाम रोशन करो। एक कहावत भी है था ना, डर के आगे जीत होती है, उसको विज्ञापन भी चलता है। तो आपके दिल में पहले डर आया, फिर भी आप डर को पूरा दिल से निकाल दी और आगे सब करती रहीं और आपको जीत भी मिली, कैसे लगे उस वक्त? बहुत अच्छा लगा। तो ज्योति आपके घर में कौन कौन रहते हैं और आपके परिवार सदस्य? हम तो 5 भाई बहन हैं और एक पापा एक मम्मी, 7 आदमी हैं, मेरी सभी 3 आदमी हैं। अभी आप कितने में पढ़ती, क्लास में पढ़ती? 9th। 9th पढ़ती। तो आने वाले भविष्य में लिखाई करके कुछ आगे बनना चाहती हैं और क्या करना चाहती हैं घर वालों के लिए? वही 10th में अगर हम अच्छे डिवीजन से पास हो गए तो कुछ बनेंगे, अभी सोचे नहीं। वर्तमान आम ज्योति ठारू से पूरा कहानी शुणुलु से किभर जात्रा थिला से बोले गाँव आसिक पहुँचे बापा को सैकेल बस आसे आम बापा सहित मत आलोचना करवा से किभरी अवस्था आसते केमती परिस्थिति भाई साहब ज्योति जो हमको कहानी बता रही थी कैसी थी उस वक्त जब आप साइकिल पर जब आपकी बेटी आपको ले गई गाँव में कितना दिन लगी के अंदर में इतना? सर उस समय 8 दिन लगा था सर आने में, तो सर बहुत तकलीफ हो रहा था, डर भी हमारे पास भी क्यों थोड़ा सा, कैसे हम लोग ले जाएंगे, हमको कैसे ले जाएगी। मैं समझा भी रहा था बेटा भाई, जब लड़कों लोगों की नहीं पहले जब सही सलामत नहीं लोग पहुंच सकता तो हम तुम तो बेकार है, खाए पी नहीं दाना हम लोग, फिर भी हिम्मत वहाँ के लोग था, अरेरिया के मुस्लिम लोग थे, मुल्ला जी हम लोग कहते थे चाचा। उसी दिन एक दिन दो दिन पहले उनसे पहचान जो बोला आसपास के लोग रहते थे तो पूछे भाई कहाँ जाओगे, तो बोला हम लोग अरेरिया जाएंगे उधर सहरसा पूर्णिया की तरह। तो हम बोले सर आप कैसे जाओगे, तो आपको चलना है, हम लोग तो चल रहे, लड़की है क्लास में भी औरत है उसको लेके जाएंगे। वो अंकल जी हम लोग मुल्ला जी अंकल जी मुल्ला अंकल जी कहते थे, उनको 2 बेटे थे, उनकी मम्मी थी, उनके पापा थे, तो वो लोग भी जा रहे थे। बोला चलो हम लोग साथ में ले चलते हैं, बोले अंकल जी साइकिल भी नहीं, तो बोला हम लोग इधर देख ला देते हैं बंगाली टोल से जुगी से, ऐसा तो कमी है तो चलो आएगा तो दे देना, कभी तो आओगे ना फिर गाड़ी चलाएंगे, आएंगे तो जरूर लॉकडाउन खुल जाएगा तो चलो हम साइकिल दिला देते। तो वही लोग साइकिल दिला दिए, बोला जो उन्हीं लोग के साथ में हम लोग आए, बहुत हेल्प किया हम लोग रास्ते में, वो लोग जहाँ हम लोग रुक जाते थे पीछे हो जाते थे वो लोग रुकता था, अरेरिया के हर एक जगह खाना पीना रुक जा साथ देते गए। लेकिन हम लोग को रोड पे तो काफ़ी लोग नज़र आए, करीब 2-2.5 लाख से लोग ज़्यादा देखे, उससे और उत्साहित होते गए, हमसे भी ज़्यादा दुखी लोग सब थे, को पैर में छाला डिलीवरी परसेंट औरत लोग लादे वो बोझे, माने हमसे भी ज़्यादा लोग दुखी सब थे। हम लोग देख देख के उन लोग को देख देख के अपना चलते गए, रात भर लोग सफ़र करता था, दिन भर सफर में खाना पीना मिल रहा था हम लोग को। फिर जब सफ़र पूरा तय हुआ, जब आप आके गांव पहुंचे, आपको गांव लेके आए, तो कैसी स्थिति यहां पे लोगों के चाय कर रहे थे, किस तरह से माहौल बना था गांव में? सर जिस समय हम लोग गांव से यहां गांव पहुंचे उससे पहले हम लोग गांव में सब कह रहा था कोरोना लेके आ रहा है, दोनों बेटी इसको गाँव में नहीं घुसने देना है, ये लोग कोरोना से बीमारी लेके यहाँ रहने मत देना। हमारी वाइफ यहाँ गेट पे था, हमारे बच्चे भी थे, लेकिन हम लोग हमारी लड़की जब भी गाड़ी यहाँ रोका तो बोला तुम यहाँ पे गाड़ी मत रोको, यहाँ से चले जाओ पुस्तकालय पे। तो हम लोग सर थोड़ा सा दुख भी हुआ, जो देख मर्जी के आए फिर भी घर के लोग हम लोग को पानी तक नहीं दे रहा है, खैर ठीक हुआ, बच्चे को अपने घर और समाज के लिए तो हम लोग को कुछ त्याग करना पड़ेगा। तो हम लोग सर पुस्तकालय में हम लोग को रख दिया गया, दोनों बाप बेटी को लेकर यहाँ के लिए की क्वारंटाइन में वहाँ नहीं रह सकते, घर पर रहेगा। तो उसी समय लोगों सब पहले भी हमारे गाँव के 8-9 लड़के आए हुए थे, तो लोग बोला था जो गाँव में जाएंगे होगा, तो उससे पहले प्रेस रिपोर्टर सब था हमारे दैनिक भास्कर के हैं अलिंदर जी थे, वो सब लिखे जिन्हें कैसे, तो पहले से हमारे गांव में शोर था जो साइकिल से लेके आ रही है लड़की बाप को, साइकिल से कैसे लेके आएगी। जब हम लोग आए तो यहाँ पर वो लोग पूछा बेस लोग, फिर थोड़ा बहुत हम क्वारंटाइन में रह गए सर, और लड़की को यहाँ लोगों लोग सामान लोग बहुत सारे लोग आए सामान वामान देने लगे, हम क्वारंटाइन में थे, हम लोग के पास भी जाता था दो चार इंटरव्यू लेने लगे, हमें बहुत खुशी हो रहा था जो देखो आज हम लोग मौत के मुँह से हटिया, जो हम कभी सपनों में नहीं सोच रहते हैं। हमारे परिवार वो भी कहता था जो शायद हमारी भी घर नहीं लौट पाएगा शायद,
लेकिन भगवान के साथ और उन जिनके साथ में आए लोग हमको सहारा दे के। कहानी भी है, लोग जानते हैं कि जब बेटे की वजह से ही हर चीज़ बेटे ही हर चीज़ कर पाते हैं, बेटों की वजह से घर का नाम रोशन होता है। लेकिन आपकी बेटी काम किया है, पूरे प्रदेश पूरे देश पूरे विश्व में नाम हो रहा है, एक बेटी की वजह से आज आपका नाम इतनी बुलंद आप पहुँच चुके हैं, क्या कहेंगे? सर हमें तो गर्व है, आज के ज़माने में बहुत सारा है, बेटा है बेटी है, सारी बेटियाँ भी हमारे बेटी से अच्छे अच्छे काम करके चोटी पे चढ़े हैं, बहुत अच्छे काम किए हैं। लेकिन ये बच्चा के लाए हैं सर, वैसी बेटी हमको शायद कमी है, बेटा कर पाएगा। लेकिन ये बेटी को हमको हिम्मत की दाग देना होगा, जो इस जब कलयुग में सबन कुमार की तरह आपको बेरा पार कर देना, जिला के लाना, एक परिवार पांच परिवार को हम उसको जिलाना, यही बेटी ने मेरा काम किया। मान करे जैसी बेटियां सबको दो, बेटी को सब सम्मान करें। आज के ज़माने में बेटा में कोई जितना भी दें, क्योंकि आज के ज़माने में बेटी भी बहुत कुछ कर सकते हैं। आज तो सबके ज़्यादा बेटियां तो कम पढ़ाई में, लेकिन दोनों समान होना चाहिए, बेटी बेटा समान। हमें हर एक माता पिता से हर एक इतना प्यार जितना बेटों को दे रहे हैं, जो हमारे बेटा भविष्य बनाएंगे, जैसे हमारा आगे के वंश बढ़ाएंगे, ये बात नहीं है। वंश आज हम नहीं है जैसे सोच रहे थे, अगर बेटा नहीं मिला हमको बेटा की क्या जरूरत, आज हमारी बेटी जब नाम कर दिया तो बेटा को तो भगवान से दोनों के बराबर रख के दे। जो आज हमारे बेटी तो हम लोग को एक प्यार है, तब तक हम लोग समाज में नहीं, तो फिर हम लोग शादी विवाह कर देते तो अपने घर चली जाती है। पापा ने सोचते अबे तंको मान को प्रतिक्रिया ना, ज्योति कुमारी का माँ बोलती थी जब यहाँ पे देखे, और ज्योति ने भी जो कहा पहले आपके पास, मतलब एक ही घर है, घर भी आपका बन रहा है, बहुत खुशी है, तारीफ भी हो रही है, बहुत अच्छा लगा जी। और अगर नया घर बनता है तो घर के आगे लोग अपने कोई बुजुर्गों का नाम लिखते हैं, कोई देखे गेट के सामने आपकी बेटी का नाम लिखा है ज्योति कुमारी, हमारी बेटी का नाम लिखे हम दोनों आदमी लिखवाए, मेरा पति यार हूँ, दोनों आदमी ज्योति का नाम जी जी। कहते हैं घर आगे बढ़ते, लेकिन आपकी बेटी ने ही नाम रोशन करवा दिया, हमारी बेटी ने नाम रोशन किया इसीलिए ज्योति का। ये तो पूरा मतलब मतलब आपके कहते हैं जो इतिहास बन के रह जाएगा और एक दिल रह जाएगी, क्योंकि ज्योति ने जो काम किया है और पूरे देश में पूरे विश्व में, तो आपको कैसा लगा आपकी बेली जब इतना? बहुत अच्छा लगा हम लोग को जी। और क्या पूरे देश में जो हमारी बेटियां हैं और भी जो आगे नहीं बढ़ पाते हैं, कुछ बंधे पड़े होते हुए, तो आपकी बेटी उनके लिए उदाहरण बन चुकी हैं आपकी बेटी, क्या कहेंगे आप उन लोगों को, उन महिलाओं को, उन बेटियों को? पढ़ो लिखो अपना, आगे बढ़ो, नाम रोशन करो, हमारी ज्योति बच्चा लड़की और लड़का अपना पढ़े लिखे अपना नाम रोशन करे। ପାପାଙ୍କ ସହିତ ତାଙ୍କ ମାଆଙ୍କ ସହିତ ଜ୍ୟୋତିଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଆଲୋଚନା କରୁ, ତାଙ୍କ ପରିବାର ସଦସ୍ୟ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଭାଇ ଆପ କ୍ୟା ଲାଗେ କେସି ଜବ ଜ୍ୟୋତି ନେ ଇତନା ବଡ଼ା ନାମ ତାରିଫ ନାମ କମାୟା, ଆପ ଲୋକଙ୍କ ପରିବାର କା ଭି ନାମ ପେ ପହଞ୍ଚା ଦିଏ ଉସନେ, କ୍ୟା କହେଙ୍ଗେ ଇସକୋ ଲେକେ କିତନି ଖୁସି ମିଲତି ଆପ ଲୋକ? ବହୁତ ଖୁସି ହମ ଜି, ବହୁତ ଖୁସି, ମାନେ ଗାଁ କୋ ଭି ନାମ ରୋଶନ ହୁଏ, ହମାରା ଭି ନାମ ରୋଶନ ହୁଏ, କିଓ ଭାତିଜୀ କେ ଦ୍ୱାରା ହମାରେ ଭି ନାମ କୋ ଲୋକ ଜାନତେ ହେ ଜି। अभी कवरेज के लिए हम तो उड़ीसा से आए हुए थे, तो हम बिहार से विभिन्न जिलों पे हम लोगों ने दौरा किया है ना, तो दरभंगा में चर्चा होने लगी कि अब ज्योति कुमारी का, हम तो बोले हम न्यूज़ में पढ़े थे क्योंकि हम उड़ीसा थे, भुवनेश्वर से थे हम लोग, चले हम हिंदी इंग्लिश सभी अखबार पढ़ रहे थे, न्यूज़ टीवी में देख रहे थे, लेकिन दरभंगा में नाम फेमस हो गया अभी का आपकी बेटी की वजह, दरभंगा में नाम है ज्योति कुमारी, मतलब दरभंगा कैसा लगता है? बहुत अच्छा है, इतना खुशी है ना कि और अच्छी बात है ना। जब दरभंगा भी अगर आए ना तो लोगों से पूछे, भैया ज्योति कुमार जिले की हैं जो कि लॉकडाउन के वक्त अपने पिता को साइकिल पे बैठा के लाई थी, करीब 1200 से 1200 के लोगों को पता लगा, हम भी चाहें कि हम आएंगे और मिलेंगे आपके परिवार से, इंटरव्यू करेंगे हम सारे उषा के लोगों को कि कैसे संघर्ष की कहानी थी, हमने भी सुना, तो इतना नाम के नाम को ऊंचाइयों के बुलंद पे पहुंचा दिया ज्योति ने, तो कैसा लगा आपको? हमारे भाई बड़े भाई है वो दिल्ली में एक्सीडेंट हो गया, अब वहाँ कोई देखभाल करने के लिए थे नहीं, हमारे पूरे परिवार गए, हम भी बैठे, जब सुने तो हम भी इधर आए, तो सब हुए थे, फिर चल आया, भाभी का हमारी नौकरी इधर आंगनबाड़ी में, फिर इनको रख लिया भाई के पास, उसके बाद लॉकडाउन लग गया, अब करेंगे क्या, भाई को काम धाम तो है नहीं, उधर मकान मालिक भी इनको परेशान कर रहे हैं, रहने वाले भी राशन वाले लोग भी परेशान कर रहे थे, लोग करें तो क्या, पापा को भी लेके जाना है, हमको भी जाना है, तो उनके दिमाग में आया कुछ ना कुछ कि भाई हम चल घर तो जाना ही मर जाएंगे, इससे अरे चलो घर ही जाके मरेंगे, साथ में चले आए दोनों भाई, लड़की हमारी है, बड़े भाई लेके चले आए, माने तुम्हें उनकी हिम्मत दी है, उनकी हिम्मत है जो आए यहाँ पे, बहुत खुशी है, बम्बे में गई थे, बहुत खुशी मिला मेरे को भी,
आपको पूरा नाम रोशन हो गया, पूरे विश्व में नाम रोशन हो गया, क्योंकि ये जो थे ज्योति कुमारी परिवार लोक थे एक्सीडेंट मध्य होता देखो ये हूँ से गोड़ जिते बार एक्सीडेंट घटना से असुस्थ हो पड़ते लेकिन जिते बार झील के मन में से दृढ़ इच्छा आसला और से मन में बापा को लेकिन जीत जाता से रास्ता से अतिक्रम कले गाँव में नहीं पहुँचे प्रशंसार पात्र पाल्टे केवल देश नुह विदेश प्रशंसा करगला और डोनाल्ड ट्रंप झील इभांका ट्रंप प्रशंसा कले से होती एक प्रशंसनीय पात्र बर्तमान रही समस्त झीओं पर से उदाहरण होती आम संघर्षर कहानी शुणलु तर बापा को माँ को दादा ठारूँ ज्योति कुमारी निजे संघर्ष कले से बर्तमान समस्त एक प्रशंसार पात्र बर्तमान पाल्ट भाव में से बर्तमान सब झीओं पर एक उदाहरण बर्तमान होती समस्ते आग को आसतु सब झीओ घर को झील मानक एनकरेज करूँ कि झील मैंने भी आगक आसतु से कौन पुओं ठारूँ कम नुहति आज दृश्य बर्तमान देखेबू घर जेहतु आस घर कहानी देखु सैकेल दृश्य बर्तन देखु से जो सैकेल देखा प्रशंसा करगला गिफ्ट सैकेल मिलला घर सहायता मिलला घर बर्तन तैयारी होता गोटे सब बड़ संघर्ष कहला जिते पाल्टे और से आगामी समय आनेक झील को जो मैंने अन्न रही झील मैंने जो मैंने एबि जो कहपर घरे रोचे आगे कमी बढ़े दृढ़ सहित आगक आसबे प्रसन्न करेंगे ना को निवेदन कर सब झील कौन से झील भी पुओं ठारूँ कम नुहति बोली ता प्रूफ करके देखेदे ज्योति कुमारी भांगारू कैमेरा पर्सन टूर्णा मरणों सह इमरान खान और अर्गस न्यूज़।